इसे कहते हैं लेडीज में अफीम माल। तो हाँ जी भाइयों, आज आपके लिए कन्वर्टर में स्पेसिफिक गर्लिश आइटम ले आया हूँ। आप प्रिंट में देख लो, प्रिंट में आइटम रहने वाली है, साथ में कन्वर्टर स्टाइल रहेगा। ये 16 प्रो का पीस है जिसपे लगा हुआ है। प्रिंट आप देख लो, इसके अंदर 10 के 10 जो है डिफरेंट प्रिंट आएंगे। 14 से लेके 17 सीज तक आपको मॉडल मिलेगा। ऐसी प्रीमियम पैकेजिंग के साथ आएगा। जो मेरे भाई अच्छा माल प्रीमियम, जिनके पास गर्लिश कस्टमर है, मैं दिल्ली में बता दूं सीपी साइड, रोहिणी साइड, यही माल बिकता है। सिंपल सोबर आइटम है। 90% जो है आपका कस्टमर ये पहली नजर में ही देख के ओके कर देगा। ठीक है, जिन जिन भाइयों को माल चाहिए हमारे यहाँ तो नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, या तो हमारी शॉप विजिट कर सकते हो।